ये कौन है बे? शेर अपने माल को देखकर दौड़ता है। तभी उसके आगे टिड्डी आ जाती है। शेर टिड्डी को देखता है और छिपकली को देखता है। छिपकली टिड्डी को खाने के लिए अपना मुंह फैला रही है। टिड्डी खुद उसके मुंह में चली जाती है। शेर छिपकली को देखकर हिरण की तरफ चल देता है। अब वो छिपकली की तरह हिरण को पकड़ने की कोशिश करता है। अब देख तू, अब तू गया बेटा। ओए मम्मी रे! साले को बम से उड़ा दूंगा, एक बार हाथ में आ जाए तो। छिपकली आराम से बैठी है। तभी शेर उसके पास आकर उसे उठा ले जाता है। शेर छिपकली को लाकर एक पत्थर के ऊपर रखकर उसे बुलाने के लिए कहता है। ऐसा मत करो मेरी जान, लाइफ में कुछ अच्छा करो यार। दोस्तों, इसके आगे का पार्ट चाहिए तो एस या नो में बताना। शेर छिपकली को इतनी जोर से मारता है, निकाली का कट्टा। छिपकली अपने अंदाज में हिरण को बुलाना शुरू करती है, लेकिन हिरण को कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो छिपकली उसको बुलाना बंद कर देती है कि तभी चल छिपकली फिर से शुरू कर देती है। क्या माल है यार। हिरण थोड़ा सा आगे आता है। शेर उसको खाने के लिए मुंह फैलाता है, लेकिन हिरण के आगे टिड्डी थी। शेर उसको खाने के लिए मुंह फैलाता है। सारी टिड्डियां शेर के मुंह में घुस जाती हैं। शेर वहां से चला जाता है। अब ये हिरण घास खा रहा था। शेर फिर से उसी तरह से बुलाता है। हिरण गुस्से में आ जाता है। तेरा तो गेम बचाना पड़ेगा। आ गई माल, आ गया। ऐसा मत करो मेरी जान। बाप रे, अरे दादा रे, नहीं, अरे नहीं, अरे मम्मी रे। दोस्तों, इसके आगे का पार्ट चाहिए तो ऐसे या नो में बताना। अब आए ना लाइन पे। साले को छोड़ूंगा नहीं। झिंगुर शेर का पीछा छोड़ने के लिए तनिक भी नाम नहीं ले रहा था, इसलिए शेर कुछ सोच अब तू कर मेरा देख, तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। एक कटे हुए पेड़ में घुस जाता है। शेर के एक कारनामे से झिंगुर उस पत्थर पर नाराज बैठ जाता है। जिस तरह शेर बहुत सारे झिंगुर को पैक किया था, लेकिन शेर बिना कुछ सोचे पत्थर को अलग कर देता, जिससे सारे झिंगुर आजाद हो जाते। शेर अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से भागकर एक खाई के किनारे पर पहुँच जाता है। बाल बच गया रे। नहीं। शेर फिसलकर एक पत्थर के सहारे रुका हुआ था, लेकिन पत्थर इतना वजन संभाल नहीं पाता। बाप रे! शेर एक और पेड़ में जाकर फंस गया, जहाँ पर पहले से ही एक झिंगुर हाजिर था। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? हे प्रभु! शेर झिंगुर को ठूंस लिया था, पर झिंगुर अंदर ही रास्ता खोजकर बाहर निकल गया और अपने दोस्तों को बुलाने चला जाता है। लेकिन शेर को कुछ पता नहीं था कि झिंगुर क्या करने वाला है। शेर सोने में लग जाता है कि तब तक झिंगुर अपने गैंग को लेकर आ गया। अब ये कौन है बे? अब तू गया बेटा। शेर इसको हल्के में ले रहा था, लेकिन इन लोग शेर को गुदगुदा कर नीचे गिरा दिए। शेर उठता है तो अभी भी झिंगुर पीछा नहीं छोड़े थे। शेर अपनी औकात दिखाने के लिए वहाँ से भागकर कहीं छिप जाता है। सारे झिंगुर खोजते खोजते एक पेड़ के अंदर चले जाते हैं, लेकिन शेर पत्थर लेकर छिपा हुआ था और इसको मौका मिलते ही सभी को अपने जाल में फंसा लिया। शेर बहुत खुश हो जाता है, लेकिन अभी भी एक झिंगुर शेर के पीछे ही था। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। मेरे को जाना पड़ेगा। शेर आकर देखा तो शुतुरमुर्ग का अंडा था। क्या माल है यार। इधर शेर अंडे को खाने के लिए मुंह बाता है, पर उसे कुछ शक होता है। लेकिन तब तक आसमान की ऊंचाइयों में बाप रे! ये भगवान क्या जुल्म है। साले को छोड़ूंगा नहीं। अब देख तू। अरे दादा रे! इधर शुतुरमुर्ग अपना टारगेट फिक्स कर एक पत्थर को नहीं, खत्म। ठीक है भाई, मैं चलता। लेकिन शेर इतना मार खाने के बाद भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आता और चल देता है अंडे के लिए। भाई आज ऑमलेट नहीं बनाऊंगा, आज तेल का ऑमलेट बनाऊंगा। भारी मिस्टेक हो गया सर। मेरे को जाना पड़ेगा। अब कॉन्ग अपना खुफिया दिमाग दौड़ाता है आइडिया और जाकर तालाब में से गीली मट्टी लाता है। अब देख तू। और उसी मट्टी से शेर का बाल खड़ा करने लगता है। ये हुई ना बात। क्या हो गया तुम्हें? इधर कॉन्ग चट्टान पर बैठकर चिकनी के आने का इंतजार कर रहा था। उठ जा। देख भाभी आ रही है, अब की बार कोई गलती मत करना। ठीक है, समझ गया। क्या नजारा है। क्या माल है यार। चिकनी शेर का ये हेयर स्टाइल देखकर खुद को कंट्रोल नहीं कर पाई और जाकर शेर से चिपक गई। बाबू कॉन्ग शेर को समझाता है, ना समझ चिकनी को सहला, हट और मेरा जादू देख। जम जम जम्बूरा, ऐसा मत करो मेरी जान। जादू तू सीख ले पूरा। चिकनी बाबू कोई नहीं है वहाँ पर, यहाँ सिर्फ मैं और तुम हो बस। तभी चट्टान के पीछे से कॉन्ग निकलता है। क्या करूं मैं इसका? और एक लकड़ी को उठाता है और गले से लगा लेता है। थैंक्स। ये कैसे हो गया?
सॉरी। कल मुंह तू जिंदगी भर सिंगल ही मरेगा। तेरा कुछ नहीं हो सकता साले। ये पकड़ लकड़ी और इसे ही अपना माल बना ले। क्या माल है यार, छोड़ूंगा नहीं इसको मैं। ये हुई ना बात। क्या नजारा है। हिरण को किसी के होने का संदेह होता है, इसलिए वो वहाँ से चल देती है। इधर शेर जिस पेड़ के पीछे छुपा था वो लासी वाले थे। तेरी माँ की माँ का चुदिया क्या हो गया। शेर पेड़ से छुटकारा पाने के लिए अपनी पूरी ताकत लगाता है। उधर शेर को ऐसा करते हुए लोमड़ा देख रहा था। तुझे तो मैं अभी बताता हूँ। तेरी बहन का। शेर के इन हरकतों से अब दोनों एक दूसरे से चिपक चुके थे। गली गली तेरी लाज जल। दोनों एक दूसरे से छुटकारा पाने के लिए बहुत तपस्या झेलते हैं, लेकिन कोई फायदा नहीं होता। अरे क्या क्या करूं मैं इसका, क्या करूं? लोमड़ा शेर को छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं था। तुम मुझे छोड़ के मत जाना बाबू। लोमड़े के इन हरकतों से शेर का दिमाग आउट ऑफ कंट्रोल जा रहा था, इसलिए शेर भी हे प्रभु